This news brought to you by Rajendra Jewellers Solan. पर्यटन नगरी मनाली के उपमंडल बरुआ पंचायत में बारिश ने जमकर तबाही मचाई है। बता दें कि आधी रात को बाढ़ ने लोगों के घरों व खेतों में तबाही मचाई। बताया जा रहा है कि गांव के 1 दर्जन मकानों में बाढ़ का मलबा घुस गया, जिससे लोगों को काफ़ी नुकसान हुआ है। लोगों के बागीचे, खेत व फसलें पूरी तरह से तबाह हो गई हैं। लोगों ने आधी रात को सुरक्षित जगह पर भागकर जान बचाई। वहीं ग्रामीणों को मलबा हटाने के लिए भी कड़ी मुशक्कत करनी पड़ी। हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए मनाली से अकील खान।